हेलो एंड वेलकम टू फार्म इजी लर्निंग मेड इजी। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्ट्रेप्सिल्स के बारे में। तो ये जो स्ट्रेप्सिल्स होते हैं ये लोजेंजेस होते हैं। लोजेंजेस हैं ये चूस कर खाई जाने वाली ये टॉफ़ी जैसी प्रिपरेशन होती हैं। इनको चूसना होता है। और ये स्ट्रेप्सिल्स जो हैं ये 2 पैक इनके अभी मेरे पास रखे हैं 2 टाइप के। एक में सिंगल सिंगल ये लोजेंजेस निकलती हैं और दूसरा जो पैक है मेरे पास ये 8 का है टोटल, इसमें 8 हैं। तो ये जो लोजेंजेस होते हैं ये अलग अलग फ्लेवर में है। जैसे ये जिंजर एंड लेमन में है। ये अभी जो दूसरे पास मेरे पास जो बड़ा पैक है ये ऑरेंज फ्लेवर में है। तो इसका एक्शन क्विक होता है, अच्छा होता है, लॉन्ग लास्टिंग, लंबे समय तक ये राहत प्रोवाइड करती है। और बेसिकली इनके जो लेने का पर्पस जब होता है, जब गले में जब खराश होती है और गले में जब तकलीफ होती है उसको लेने में ये आराम प्रोवाइड करती है। सोर थ्रोट में, जब सोर थ्रोट का मतलब ये होता है जब गले में खराश होती है, गले में प्रॉब्लम होती है। अब इसके कंपोजिशन की बात करते हैं। तो इसका जो कंपोजिशन है उसमें डाइक्लोरोबेंजाइल अल्कोहल होता है 1.25 मिलीग्राम। और दूसरा जो इसका कॉन्स्टिट्यूएंट है उसका नाम है एमाइल मेटाक्रिसोल, ये भी इसमें प्रेजेंट होता है। तो इन दोनों की प्रॉपर्टी ये होती है कि ये दोनों ही एंटीबैक्टीरियल होते हैं और ये जो होते हैं ये बैक्टीरिया जो होते हैं उनको ये किल करने में ये सक्षम होते हैं। और इस तरीके से ये कफ जो होती है, खांसी जो होती है उसमें टेम्परेरी ये रिलीफ प्रोवाइड करते हैं और खांसी में इस तरीके से ये आराम देते हैं। तो ये जो 8 टैबलेट हैं इनका पैक जो है इसकी जो अभी फिलहाल में जो कॉस्ट है वो है 24 रुपीज़। तो 3 रुपये के आसपास एक ये पड़ती है। मेडिकल से 20 रुपीज़ के आसपास ये टोटल पैक मिल जाएगा। और सेम इसी तरीके से ये जो सिंगल पैक है ये भी 3 रुपये इसके ऊपर एक के ऊपर MRP लिखी हुई है। तो ये स्ट्रेप्सिल्स हैं जब गले में खराश हो और गले में तकलीफ हो उस समय, सोर थ्रोट जिसको बोलते हैं, उस समय इसको लेना चाहिए। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।